दुनिया के 3 सबसे खतरनाक परिंदे। पहला, पितोई। इसको जो है वो दुनिया का द वर्ल्ड ओनली टॉक्सिक बर्ड भी कहा जाता है और ये न्यू गिनी में पाया जाता है। इसके जहर से इंसान को पैरालाइज और मौत भी हो सकती है। दूसरा, क्राउन ईगल। ये जो है वो अफ्रीका में पाया जाता है और ये सबसे ज्यादा बंदरों और बच्चों का आता है। इसको जो है वो दुनिया का द ओनली मैन ईटर भी कहा जाता है। तीसरा, कैसोवेरी बर्ड। ये जो है वो सबसे ज्यादा ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और इसको जो है अभी तक में इंडेंजर्ड स्पीशीज का खिताब मिल चुका है।